गुड इवनिंग जय जगन्नाथ मु ऋतु स्वागत करुच्ची आपण मानक आम चैनल ओडिया ब्यूटी एंड लाइफस्टाइल को। तो फ्रेंड्स आज मु आसी सी फूड सिटी कहीकि ये गोटे शॉप अच्छी तो सेठ को आसी तो ता भितर ये गोटे अच्छी ग्रिल सिटी कहीकि गोटे अच्छी तो सही आज आमने आसचु खाइबापी। तो मुझे भाविली कि आज आम फूड चैलेंज करूँ। तो आज आम फूड चैलेंज करने जाऊँ चिकेन बारबिक्यू मगेबू आउ पाम्पलेट फिश मगाऊँ। तो आमने खाइबू तो तार चैलेंज आम करूँ किए जितला किए हारिला आपण मैंने ही कमेंट करके जनइबे। तो चलते स्टार्ट करवा ए वीडियो। तो फ्रेंड्स आपण मानक फर्स्ट देखई दूसरी देखो एमाने केमती ग्रिल करके रखिंट ये गुड़ाक आप चिकेन देखिपे चिकेन ग्रिल आउ युड़ाक सब अलग अलग टाइप फिश अच्छी आम मैंने पाम्पलेट फिश मगेचु। यहाँ भी गोटे अलग टाइप फिश से गुड़ाक कौन कौन सब फिश नाम मुझे जानी बाकी ये गुड़ा सब फिश थिला। आउ ये गुड़ाक देखूँ मुझे देखा मैंने केमती बैगण को देखो केमती बनई रखिंट ता भितर सब स्टफ्स देकी आउ ये गुड़ाक पर्क आउ चिकेन एमती सब कौन थिला। आउ बाकी ये गुड़ाक देखो ये एग रे किसी गोटे बनई आउ यहाँ भी फिश एमती किसी गोटे अच्छी आउ बाकी ये गुड़ाक सब चिकेन ये गुड़ाक विंग्स ये गुड़ाक सब थिला। आउ ये सुखुआ भी थिला किंतु सुखुआ मुझे खाइली मैंने भावतु आंक लोक केते भल पाउछन सुखुआ खाइबा। तो आम मानकर ऑर्डर सरलाणी मु खाइकी मु आपण मानक आम मानक ऑर्डर आसला पर मु खाइकी आपण मानक वीडियो करके देखैबी चैलेंज रे किए जीतुची किए हारुची। तो फ्रेंड्स हमने स्टार्ट कलु खाइबा। तो फ्रेंड्स ता पूर्व आम स्टार्ट करिया पूर्व खाइबा। तो आरथर मु हार जाइतली फूड चैलेंज आप मानक मन थिवो। तो आज ये होची जे मु आज जीतीबी मते भी लागु कारण मुई सब जिंस एते खाइ पारेनी देखा जो कोन से दिन भी कहि कि ये से दिन से माने केक बड़ दे देथिले ये करथिले आज तो बाहर आछे तो क्वांटिटी सेम अछि। तो मते टेस्ट हिसाब रे मु जानिबो मु केते खाइ परबी। तो स्टार्ट ये देखो कंपटीशन माने फ्रेंड्स के मीठा मीठा लागु छी ना तो कागा होची ये चिकन ता स्पाइसी दरकार अछि बट मीठा लागु छी मैंने मेनली आमर फिलिपिनो से टाइप ऑफ फूड ग्रिल का तो ये स्वीट्स अच्छे एक्चुअली बारबेक्यू ऊपर से पकई से फनी ना कौन मो चालाटा जानि पाना टिके कॉपी के छाडी दोजे एबे मु खाइ दोछि मो खाली ग्रिल ले होबनी खाया पड़े टू बेबी हां त मो ऊपर डिपेंड करे मो बाबा फ्रेंड्स आप मैंने संडे कौन कौन खाइले कहे है आज आम दिन बेले होता एग बिरियानी आउे घरे आम डिनर भी चलती दुकान फर्स्ट टाइम खाली मुझे के डाउट रहउछि चिकन चिकन किछु आज मु हादी हम जान करे एडा ला किंतु आज किछ पनिशमेंट तो नहीं डिसाइड करिया पनिशमेंट है कोन जे आज आ गोटे स्क्रिप्ट जो चिकन से देखा ना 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 आओ कोन मुझे जिन इंटरेस्ट न था ना मु भाबी को टेस्टी दिबो मतलब मीठा मीठा भलो ही नहीं ना इंडियन ग्रिल जदी गोटे कबे होतो आया मसला मसला यूज करना ना माछटाई प्लेन ही लाउछ ई मां मु कथा लागते केते खाइ सरे सुन ना वो बुझले मत लागला कि जोर सीरियस कथा होले माछटा दे देखि खाया पड़े पंता सुन टिके सुन जा अरे सुनो सुन जे इंजले सुनो ना केते बांती बांती लाउछ सुनो रे केमिति स्वामी जाबे खाइ चलो बरे दादा ये आड़ो केचप जाने नहीं केचप काई नहीं इधर अच्छी जाओ थोड़ा जी अच्छी देखो से लोकरा नहीं केला आता मु खाई भी नहीं तुम जाओ खाई भी नहीं पक्का खाई भी नहीं नहीं केचप कौन लोग केचप नहीं गेला ये देखो ऐसा बात नहीं जाता अरे से केचप अच्छी जाओ नहीं केचप तो जाओ खाई भी नहीं सत्र खाई भी नहीं तुम खाओ ना खाओ तो पूजा नहीं गया ना
ठीक है विनेगर टा फिर केचप भी अच्छे जाने कैसे जा तुम्हें हमें जाओ गारंटर मु खाइबे तमे जा मु भी खाइबे हां किछ भरोसा नहीं ए फिश भीतर देखो एमाने ना एमती सलाड टाइप रो बक्सन देखो पियाज टमाटो आउ पियाज एरो पियाज टमाटो कैप्सिकम अछि मसला नहीं मसला दिले ना भल लागे बेसी मसला मसला रोले बेसी भल लागे केमती लागु छी मते खाया हम घरे आमे बनेवा मसला दे फिश खाइले बहुत बढ़िया थिला से दिन जो हम होटल आनथले मेक्सिकन एक्चुअली हम कहत ना मते सेमिति लागुतला सेमिति टेस्ट थिबो जोरेटा पूरा फूड जो देखैतलु डिफरेंट जगह रो सेटा अपन देखैतलु ना मेक्सिकन फूड ट्रक तो सेमिति मेक्सिकन ये रो माछ गुडा भी बहुत भल लागे कना से टिक्का हम स्टाइल ले बनंदी मत लागु जी हम केचप ता एक्चुअली बहुत भलो जो सल्सा ता देता है सेमिति कोई पूरा गपी गपी आज मु तो हारी भी से जीते जानि सने मु हां मेरे हो सेटा भाबा पड़ो किछ पनिशमेंट रखना परे कहबे समझते कि मु तुमको पनिशमेंट देती तुम मते देना फ्रेंड्स मु खाई पने मते भलो ही लागुनी जमा मु हार मानी गले मु खाई परिबेनी खाओ तमे एठी जणा पड़ला से ही जीति गले मु खाई ही पारुनी सॉरी मु आज गिव अप कर देली मु खाई परिबेनी तो खाइबा सॉरी भी गलानी पनिशमेंट एटा सेमते टेस्ट ही नहीं से माछर तो मु खाई परिबे मते टेस्ट ही लागुनी जमा गेछे तो केमते टेस्ट लागु छै केमते खाई दोचो भल लागु छै मते माने ग्रिल अछि मसला नहीं जेमते मु कहली बट ठीक अछि तो फ्रेंड्स आज से ही जीतिले तो पनिशमेंट रे कौन मिलबो हमें कौन वो तमे ही पनिशमेंट दबो पनिशमेंट रे मिल छै विनेगर एते नुहे एते पीले तो पूरा हॉस्पिटलाइज्ड होवा को पड़ियो हां एते की एते विनेगर माने एनिया तो मिली ही गला पनिशमेंट किछि दबा पई मु लास्ट टाइम हारितली 5टा लंका भापुची 5टा लंकार इक्विवेलेंट ए विनेगर हे जिवो कलाउ पीवा ना पीवनी पीवा को तो पड़िबो तो फ्रेंड्स बेसी नहीं अल्प टिके ही अछि एति ही अछि हला तो मु ट्राई करछु पीवा पे केमती टेस्ट मु आज फर्स्ट टाइम पे एमती चा वाह टिके टेस्ट कर देखतली टेस्ट बहुत खतरनाक अछि त काम करो आधा पियो तार आधा ही पियो कना टिके टिके बुंदर ही टेस्ट पता लागु छै विनेगर के जळुछि पूरा पूरा एमान एक्चुअली सेट पे मते विनेगर रखछथि आपे पकई खाया भाई ताकि टेस्ट ठीक आसियो चला ठीक है से ये पियो बने पूरा बाकी जो चलो अबे लौका पीले तो किछ लागी बोइडे तो पीले पूरा एसिड पीला कुछ एसिड की रहइबो ना हां एसिडिटी 5% एसिडिटी फ्रेंड्स आउट के पीले ना मु सतरे एटी जाना ना तो फ्रेंड्स वीडियो टी आज एठी रखुछु मु हारी गली फाइनली कारण मते टेस्ट भलो लागलानी सेति पई मु हारिली से सब रीजन सुना हबने हारी गलो माने हारी गलो हला तो 1-1 हे गला दीटा चैलेंज 1-1 तो फ्रेंड्स देखाबो गोटे नुवा वीडियो रे आज रो वीडियो टी एठी रखिलु आशा करछु आपण माने को भलो लागितिबो आ संडे रे आपण माने कोन खाइले केमती कोन एन्जॉय कले हमर एबे जेबे वीडियो अपलोड हबो काली पोरदिन भितरे आपण माने कमेंट करी जणैबे आपण मन को संडे केमती कोन रहला कमेंट करके जणैबे जदि आपण माने हम चैनल रे नुवा तो प्लीज हम चैनल को सब्सक्राइब कर देबे और सब्सक्राइब बटन पाखरे जो बेल आइकन बटन अछि ताकू प्रेस कर दाको भूलिबेनी
वीडियो को लाइक जदि आप मोर लास्ट वीडियो देखी ना मु बहुत भल मेसेज देछि बहुत जन बहुत अप्रिशिएट करछन थैंक यू आपण मानको मु बहुत डरी कि से वीडियो करतली केते लोक केते एक्सेप्ट करिवे सेटा टिक मनोराम मानकर डर थिला सेंसिटिव टॉपिक थिला तो आमे चाहनु तो किछि माने एक्टिंग रे किछि भूल भटका हो सेति पई कि आपण माने बहुत अप्रिशिएट करछन सेति पई आपण मानको बहुत बहुत धन्यवाद जो माने देखि नांती से वीडियो को देखिया को जमार भी भूलिबेनी आगो को गोटे नुवा वीडियो नेकी आसीबी रहिली जय जगन्नाथ नमस्कार।